अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस व्लॉग में आपका भाई मक्का मुकरमा में मौजूद गारे सोर की सैर करवाएगा। तो जैसे ही हम यहाँ पे पहुँच रहे हैं, क्या देखते हैं कि लोगों ने रोड के बिल्कुल साथ ही छोटे छोटे स्टॉल लगाए हुए हैं और तरह तरह की चीज़ें बेच रहे हैं। लेकिन हमने यहाँ पे रुकना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि एक तो ऑलरेडी दिन के 2:30 बज चुके थे और दूसरा हम पूरी तैयारी के साथ निकले थे कि आप जमजम की 5 लीटर की बोतल लेके निकले। तो जैसे ही हमने इस सफ़र का आगाज़ ही किया था कि ये भाई साहब के ऊपर नज़र पड़ी, तो दिल में ख्याल आया कि यहाँ पे जाने के लिए आपका ठीक होना, बीमार होना, जवान होना, बूढ़ा होना मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आपको कमली वाले का बुलावा कब आता है। जब आपको कमली वाले का बुलावा आ गया तो आप चाहे जिस भी सिचुएशन में हैं, जवान है, बूढ़े हैं, बीमार हैं, ठीक है, आप किसी ना किसी वसीले से यहाँ पर पहुँच ही जाएंगे। तो ये भाई साहब को देख के बड़ी हिम्मत पैदा हुई हमें भी, और पहाड़ी की तरफ जैसे ही पहली नज़र गई तो पहाड़ी को जूम करके देखने के ऊपर भी हमें अंदाज़ा हो गया कि इसकी ऊंचाई जो है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि लोग चींटियों से भी छोटे दिख रहे थे। और इसकी ऊंचाई मैं आपको बताता चलूँ कि 2600 फीट तक है तकरीबन। तो जैसे ही हमने सफ़र का आगाज़ ही किया तो रास्ते से हमें अंदाज़ा हो गया कि ये रास्ता जो है तो काफ़ी पथरीला रास्ता है और मुश्किल रास्ता है। क्योंकि जिन लोगों ने मेरी गारे हिरा वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो मेरी आईडी में जाके तो गारे हिरा की वीडियो भी देख सकते हैं कि उसका जो रास्ता है वो प्रॉपर एक ट्रैक बना हुआ है और काफ़ी जगह पे उसकी स्टेयर्स वगैरह भी बनी हुई हैं। तो वो एक प्रॉपर रास्ता बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। और एक चीज़ मज़े की आपको बताता चलूँ कि गारे हिरा की जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें 1-2 दोस्तों के मुझे मैसेज आए थे कि भाई काश गार के अंदर से भी ज़ियारत करवा देते। तो आपको मज़े की बात बताता चलूँ कि आज मैं आपको गार के अंदर से भी ज़ियारत करवाऊंगा। और दूसरी चीज़ के रास्ते के बारे में न सिर्फ मैं आपको बताऊंगा, बल्कि जो लोग ऑलरेडी यहाँ से आ रहे होंगे, वापस आ रहे होंगे, उनकी भी राय लेंगे कि आया यहाँ पे जाते हुए किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और कौन कौन सी चीज़ें अपने साथ कैरी करनी चाहिए। तो ये कुछ भाई साहब हमें रास्ते में आते हुए दिखाई दिए, तो हमने सोचा कि क्यों ना सबसे पहले इनसे बात की जाए। कितना टाइम लगेगा हाफिज साहब? 2-2.5 घंटे पहुंच जाओ इंशाल्लाह 2-2.5 घंटे में बैठो, चलते रहो, हाफो मत बैठना चलना है। इसके बावजूद 2.5 घंटे और लगातार चलें तो 1.5 घंटा नहीं चल पाओगे। 1.5 घंटा नहीं चल पाएंगे। पानी पीना, चलना मत, अपन घर जाना है, चलना मत। संतरा खाना, पानी कम पिएगा। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। तो ये भाई साहब का मज़ाहिया अंदाज़ देख के तो बड़ा अच्छा लगा, और इनकी बातों से अंदाज़ा हो गया कि 2 से 2.5 घंटे के अंदर अंदर टॉप के ऊपर हम पहुंच सकते हैं। तो जैसे ही थोड़ा सा ही हम चले थे कि हमें थकावट फील हुई, तो हमें एक ढाबा नज़र आया, जिस ढाबे पे हमने रुक के आराम की घर से रुके और सोचा कि कुछ खा पी लिया जाए। तो जैसे ही हम यहाँ पे बैठे तो ये भाई साहब ने बताया कि इनके पास लीमू पानी बड़ा स्पेशल है, 3 रियाल का गिलास मिल जाएगा। तो वो हम इनसे कहा कि ठीक है जी, हमें एक लीमू पानी का गिलास दे दिया जाए। हम बैठे हुए लीमू पानी ही पी रहे थे कि इतने में हमें एक बाबा जी आते हुए दिखाई दिए, तो हमने सोचा उनसे भी बात की जाए। ये चाचा जी अभी ऊपर से होके आए हैं, इनसे पूछते हैं कितना टाइम लगा है इनका। कम से कम जैसे 2 घंटे हमारे लगे। उत्ते गए असं 9:15 भी गए, उत्ते 9:15 बजे गए तो उत्ते पहुंचे असं नहीं था 11 बजे, 11:15 बजे उत्ते पहुंचे। 9:15 तो ला के 11:15 बजे उत्ते पहुंचे। उत्ते जाके नफल पढ़े, सरकार सलम देखते 3 हज़रत सदीक ते कोल है आप सरकार सलम 3 उत्ते नमाज पढ़ी, नफल पढ़ के असं उत्ते 2 बजे नमाज पढ़ी। 2 बजे नमाज पढ़ के फिर उत्थे रवाना हुए। अभी ये टाइम होएगा, इस टाइम की टाइम होएगा, इस टाइम 3 हो गए, 3 हो गया सी इंशाल्लाह। और नमाज पढ़ते पढ़ते नीचे आ गए इंशाल्लाह, अल्लाह कामयाब करे तरक्की दे। सरकार सलम ने उसे बड़ी मदद की, उन्होंने जा रहे आ रहे सरकार जमज़म का पानी पीते रहो, आते रहो, अल्लाह अकबर करते रहो माशाल्लाह। उत्ते अल्लाह अकबर, आपकी हाजिरी कबूल करे, मेहरबानी। तो बाबा जी की मज़ेदार बातें सुनने के बाद हम तेज़ तेज़ कदम आगे चलने लगे, क्योंकि यहाँ से रास्ता भी ठीक बना हुआ था, तो इसलिए हम तेज़ तेज़ चलने लगे। ये भी जो रास्ता आपको ठीक काफ़ी जगह से कुछ जगह से दिख रहा है, तो ये भी कुछ पाकिस्तानी भाई बैठे होते हैं, वो अपनी मदद आपके तहत इस रास्ते को ठीक कर रहे होते हैं। और आप अपनी तरफ से उन्हें कोई हदिया वगैरह देना चाहें तो दे सकते हैं, बाकी वो आपसे कोई भी किसी भी किस्म की डिमांड नहीं करते हैं, सवाब की नीयत से इसको ठीक कर रहे होते हैं रास्ते को। तो हम काफ़ी सारा आगे पहुंच गए और काफ़ी तेज़ तेज़ कदम चलने लग गए। काफ़ी तेज़ चलने की वजह से थोड़ी थकावट भी फील होने लग गई। तो जैसे ही पीछे मुड़ के मैंने देखा तो मैंने सोचा कि यार ये तो मैं काफ़ी सारा सफ़र तय कर चुका हूँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि मैंने जब पहाड़ी की तरफ ऊपर को देखा तो मुझे ऐसा लगा कि अभी तो मैं एक कदम भी आगे नहीं चला हूँ, स्टार्ट ही नहीं किया। खैर ये सोच के मैं थक के फिर बैठ गया। ये अभी एक हाजी साहब ऊपर से आए हैं, ये मुझे बैठा हुआ देखा तो इन्होंने मुझे कुछ मशवरे दिए। मैंने चाहा कि आपके साथ भी इनका शेयर करवा दूं मशवरा वगैरह की बातें।
जी हाजी साहब, बताइएगा कैसा रहा आपका ऊपर जाना और कैसे पहुंचे? माशाल्लाह क्या क्या बहुत- करना चाहिए ऊपर माशाल्लाह जाते हुए? बहुत अच्छा रहा, लेकिन जाते हुए रेस्ट लेना चाहिए। ज़्यादा रेस्ट लोगे तो ठीक रहोगे, नहीं तो दर्द जिस्म ज़्यादा करेगा, पेन ज़्यादा होगी। और पानी ज़्यादा नहीं पीना, एक एक घूंट पानी पीना है। रेस्ट ज़्यादा लेनी है, स्टेप ज़्यादा बड़ा नहीं लेना, छोटा छोटा स्टेप लेके ऊपर ऊपर जाते रहो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो ये हाजी साहब के मशवरों पे अमल करते हुए हम आगे चलने लगे और थोड़ा सा चलते फिर आराम करते, फिर थोड़ा चलते आराम करते और इसी तरह से एक एक पानी का घूंट पीने लगे। और एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब था, इसलिए आपने भी जब भी आना हो तो बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है कि बस जगह से रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब है। आप पाँव रखेंगे तो नीचे से इस तरह लगेगा कि पत्थर जो है तो वो फिसलने वाला है। तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, एहतियात के साथ यहाँ से चलना है कि बस जगह पे रास्ता बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। खैर हम भाई साहब के मशवरों पे अमल करते हुए आगे चलने लगे और आराम करते पानी पीते और इसी तरह से आगे चलते रहे। और आगे काफ़ी ज़्यादा आगे जाके तो ये भाई साहब हमें देखे और हमने इनसे भी पूछना चाहा कि कितना रास्ता रहता है। इन्होंने हमें काफ़ी हौसला दिया, कहा कि सिर्फ 15 से 20 मिनट का रास्ता रहता है और आगे रास्ता भी हमवार है, तो आप आसानी से जा सकते हैं। खैर ऐसा ही था, हम जैसे ये थोड़ा सा आगे चले तो हमें काफ़ी हमवार रास्ता मिल गया और हम तेज़ी से आगे चलने लगे, क्योंकि हम जैसे ही थोड़ा सा आगे चले तो हमें बिल्कुल टॉप के ऊपर कुछ लोग दिखाई दिए, तो बैठे हुए दिखाई दिए, तो उससे हमें अंदाज़ा हो गया कि हम खार के बिल्कुल करीब पहुँचे हैं। और वाकई में ऐसा था कि ये लोग बिल्कुल खार के बाहर ही एग्जिट पॉइंट जो था तो उसके पास बाहर बैठे हुए थे। तो ये आखिरी स्टेप थे, तो ये चढ़ते हुए दिल में बहुत ज़्यादा खुशी का एक वो समा था कि यार हम उस खार के करीब पहुंचाए जहाँ पे हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, और उस खार को हम देखेंगे, उसकी ज़ियारत करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही हम पहुँचे तो ये कुछ लोग बैठे हुए थे। ये जो ग्लासेस वाले भाई साहब बैठे हैं, ये इसकी बैक साइड पे खार का एग्जिट पॉइंट है, लोग अंदर से ज़ियारत करके यहाँ पे निकलते हैं। तो ये बिल्कुल साथ ही एक भाई साहब की दुकान थी, जहाँ से लोग अपना पानी वगैरह या कुछ भी खाने पीने की चीज़ ले रहे थे। लेकिन हमने यहाँ पे रुकना मुनासिब नहीं समझा कि टाइम काफ़ी हो गया था, तो हमने सोचा कि पहले खार की तरफ जाया जाए। खार के बिल्कुल करीब ही पहुँचे थे कि हमें खार के अंदर से बहुत ही प्यारी मीठी आवाज़ में तिलावत की सुनाई दी। तो हमने भी अंदर पहुंच के तो बिल्कुल सुकून से बैठ गए और तिलावत सुनने लग गए। إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। बहुत ही ज़्यादा मीठी आवाज़ में तिलावत सुनने के बाद मुझे एक कोने में बैठने की जगह मिल गई और मैं अपनी दुआ करने लग गया। दुआ करते हुए मेरे दिल में एक ख्याल पैदा हुआ कि शायद इस जगह पे हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हों, शायद इस जगह पे उनका हाथ मुबारक टच किया हो, गार के अंदर इस जगह पे टच किया हो। यही बातें सोच रहा था कि मुझे वो पूरा वाक़या जो था तो वो याद आने लग गया कि कैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे तो वो एक बार इंजील पढ़ रहे थे, तो इंजील पढ़ते हुए हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा किया उन्होंने। तो एक सांप जो था तो उसने सुन लिया, तो सांप ने जब सुना तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से उसने पूछा सांप ने कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात कब हो सकती है, कैसे हो सकती है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि मक्के चले जाओ, वहाँ पे तुम्हारी मुलाकात हो सकती है। तो वो सांप मक्के में इस गार के अंदर 600 साल तक सिर्फ एक दीदार करने की गर्ज से यहाँ पे उनका इंतज़ार करता रहा। तो जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ यहाँ इस गार के मुकाम पर पहुँचे, तो हज़रत अबू बकर सदीक़ वो दोस्ती थी, उनका वो मोहब्बत थी कि उन्होंने कहा कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बाहर इंतज़ार करें, मैं पहले गार की सफाई कर लूँ। तो जब वो गार की सफाई करने के लिए अंदर आए तो उन्होंने वो जितने सांप ने 70 सुराख किए हुए थे कि किसी सुराख से तो उनका दीदार हो जाएगा, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वो सारे के सारे सुराख बंद कर दिए, अपने मामे और अपनी कमीज़ वगैरह उतार के तो किसी भी तरह से करके तो उन्होंने वो सुराख बंद कर दिए। एक सुराख जो बचा था उसके ऊपर अपनी एड़ी रख दी और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप अंदर तशरीफ़ ले आएँ, अभी गार बिल्कुल ठीक होगी, ये साफ़ होगी। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ लेके गए और उनकी गोद में अपना सर मुबारक रख के तो आराम करने लग गए। तो आप उस कैफियत के बारे में ख़ुद सोचें कि वो क्या पल होगा, वो कितने खुशकिस्मत
क्या पल था कि, और आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि वो हज़रत अबू बकर सदीक़ से अक्सर फरमाया करते थे कि अबू बकर, मेरी सारी ज़िंदगी की नेकियां ले लो और मुझे एक अपनी गार वाली नेकी दे दो, कि जब एक उस पल पे आपकी गोद में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर रख के तो आराम फरमा रहे थे और आप उनका दीदार किए जा रहे थे, तो क्या कैफियत होगी इस बारे में सोच के एक रोंगटे खड़े हो रहे थे। और ये वो जगह है जहाँ पे मकड़ी ने वो जाला बुन दिया था जब कुफार इस गार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ब करते हुए बिल्कुल करीब पहुँच आए, तो मकड़ी ने बाहर एक जाला बुन दिया और एक कबूतरी थी जिसने बाहर ही बिल्कुल साथ ही गार के अंडे दे दिए थे। तो उन कफार ने समझा कि यहाँ पे तो इतने टाइम से जाला बुना हुआ है तो यहाँ पे तो कोई भी नहीं आ सकता, तो अंदर गया होता तो ये इस तरह से ना होता, जाला वगैरह मकड़ी का ना होता। ये सोच के तो कुफार जो थे तो वो वापस चले गए और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ 3 दिन और 3 रातें जो थी तो उन्होंने इस गार के अंदर क़याम फरमाया था। तो इस गार के अंदर ये जो मुकाम है, इस मुकाम से आप जैसे ही गार में अंदर एंटर होंगे तो पूरी गार से बहुत ही प्यारी खुशबू आती है। लेकिन ये जो मुकाम है, ये जिस जगह पे मैं बैठा हुआ हूँ बिल्कुल इसके साथ ये मेरे लेफ़्ट साइड पे ये जो जगह थी, तो इस जगह से पत्थर में से कुदरती तौर पे इतनी प्यारी खुशबू आती है कि शायद क्या कि यकीनन कभी भी किसी भी किस्म की कोई भी, मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि इस तरह की खुशबू किसी ने भी नहीं सूंघी होगी जो इस पत्थर में से कुदरती तौर पर खुशबू आ रही है, और ता क़यामत आती रहेगी ये खुशबू, क्योंकि हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह पे तशरीफ़ लाए थे। तो एक उनकी निस्बत से यहाँ पे खुशबू जो है तो क़यामत तक आती रहेगी। खैर, बाहर निकलने का दिल तो नहीं था, लेकिन लोगों की शोर शराबे की वजह से कि लोग बहुत ज़्यादा तादाद में गार की ज़ियारत करने के लिए आ रहे थे, तो इस वजह से मुझे बाहर निकलना पड़ा। लेकिन मज़े की बात ये थी कि मुझे गार के अंदर ही नमाज असर पढ़ने का मौका मिल गया था। बाहर निकला तो फिर मैंने शुक्राने के तौर पर जो भी मैं अपनी तरफ से नवाफिल वगैरह या दुआ कर सकता था वो मैंने करने के बाद पहाड़ की चोटी के ऊपर पहुँच गया कि यहाँ से बिल्कुल पूरे मक्का का जो था तो वो व्यू देख सकते थे। तो यहाँ पे जैसे ही मैं पहुंचा तो यहाँ पे जो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही दिलकश नज़ारा था वो ये था कि सूरज गरूबने का मंजर था। शाम का टाइम होने वाला था और सूरज गरूब हो रहा था। ये देख के तो वो एक बहुत ही अलग सी ही फीलिंग दिल में पैदा हुई, और फिर मैं इस पूरे मक्का शहर को देखने लगा और सोचने लगा कि इसी मक्का शहर के बारे में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गार की तरफ हिजरत करते हुए गार सूर की तरफ जब हिजरत करने लगे थे, तो उस टाइम पे हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी शहर मक्का की तरफ देख के फरमाया था, या शहर मक्का तू मुझे दुनिया में सबसे प्यारा है, अगर मुझे मेरी कौम मजबूर ना करती तो मैं तुझे कभी ना छोड़ता। तो यही सोच के देख रहा था मैं इस शहर मक्का को, और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आप भी जब इस शहर की तरफ आएंगे, इस गार की तरफ आएंगे, तो इससे दिलकश, इससे प्यारा नज़ारा आपको देखने को नहीं मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो पसंद आएगी और एक नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।